दोस्तों क्या हुआ जब आज इन दोनों जिगरी दोस्तों के बीच ये चैलेंज हो गया। दरअसल दोस्तों ये दोनों लड़के बहुत ही अच्छे स्टंटमैन हैं, लेकिन दोस्तों आज इसी बात पर इन दोनों दोस्तों के बीच झगड़ा हो जाता है कि सबसे अच्छा स्टंटमैन कौन है। फिर ये दोनों तय करते हैं कि आज जो कोई भी इस चैलेंज को पहले पार करेगा वही सच्चा स्टंटमैन कहलाएगा। तो दोस्तों चैलेंज ये है कि इन दोनों दोस्तों में से जो कोई भी लाइन से जमे हुए बलूनों को पहले फोड़ देगा वही इस चैलेंज का विनर कहलाएगा। तो दोस्तों अब देखना है कि आखिर कौन सा लड़का इस चैलेंज को जीतेगा। तो चलिए दोस्तों आपको भी दिखाता हूँ, लेकिन उससे पहले राजा राम का नाम लेकर वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। और जो भी बंदा ऐसा करेगा उसे 24 घंटे के अंदर एक अच्छी खबर मिलेगी। और अगर यकीन ना हो तो ट्राई करके भी देख लेना। और फिर दोस्तों लास्ट में ट्रैक सूट पहना हुआ लड़का इस लास्ट वाले बलून को पहले फोड़कर इस चैलेंज को जीत जाता है।